Let me start with first the declaration. March 8, 2020 declaration. This is a bare fact that Jammu and Kashmir has been pressing through tough times since 1990, leading to an unprecedented scenario of death and destruction in the region. However, the developments which took place on August 5, 2019 brought some new questions and realities to the fore. The decisions taken by the Union Government on August 5, 2019, besides scrapping of special status, have reduced the erstwhile princely state to the status of Union Territory, an unknown and unimagined situation in the 70-year-long history of free India, where a full-fledged state enjoying an enviable position among sister states has been demoted to a Union Territory. Though unpleasant and bitter, it is an undeniable reality that the developments which took place in August 2019, particularly the deprivation of state, could has badly affected the self-esteem, pride and confidence of the people across Jammu and Kashmir. This has resulted not only into a complete breakdown of the political institutions, but has also stalled the result-oriented and purposeful developmental activity. Hence, a sense of aggressive discontentment on one side and an attitude of complete indifference prevails across Jammu and Kashmir on the other, which at any cost can't be left unattended and unaddressed. The people of J&K have every reason and right to conceive and envision every shade and aspect of a fully developed and civilized democratic society. A society where they can live in harmony and peace, free from discrimination, exploitation, and prejudices of any kind or manner under a democratic system. Our people have had huge sacrifices to their credit for nurturing democratic spirit and an ever-evolving political process in this region. Unfortunately, we never witnessed the desired results of our toil and efforts, and instead we were failed time and again by a particular vested interest class. And the result is that we are in a situation where we should have not been. The present circumstances warranted formation of a new political party comprising of those who all along had identified and related themselves to the social needs of multiple strata and factions of our society. A party that can respond to rational aspirations of people without promising them moon or stars. We are not here to sell dreams or fantasy to our people, and instead shall always be pragmatic, honest and fair in our approach. Like Article 370, which was eroded and reduced to a frame during last over 50 years, is now in the domain of judiciary. Hence, we have but to wait the verdict of Honorable Supreme Court in any case. Our restoration of statehood, domicile rights on land and jobs, besides a holistic and equitable development of all the regions and sub-regions of Jammu and Kashmir, forms our core agenda. In this background, we have resolved to create a viable political platform that functions in accordance with the wishes of the people and where the people are real stakeholders of the political process. We, the subscribers to this declaration, hereby constitute and form a political party under the name and style of Jammu and Kashmir Apni Party. The party will seek to ensure that JK's destiny is driven by people alone while preserving its identity, especially specifically, the party will seek to secure the restoration, as already mentioned, of J&K's statehood, protection of domicile rights, especially with respect to disposition of land and employment in government services, preserve the self-respect and dignity of the people of Jammu and Kashmir, the dignified return of Kashmiri Pandits, empowerment of youth and women, achieve sustained and regionally balanced economic growth, and articulate other popular demands of the people that have a bearing on their well-being. The party will seek to achieve these objectives in a peaceful, democratic and result-oriented manner. Rest up. मुझे लग रहा है इलेक्शन एक डेढ़ साल जब भी अभी डिलिमिटेशन की एक्सरसाइज एक शुरू हुई है अभी तो कोई इलेक्शन नहीं आने वाला सर डिलिमिटेशन के बाद इलेक्शन ऑलरेडी सेटेड देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट बहुत सारी चीजें कह चुकी है पहले भी कह चुकी है पास्ट में भी कह चुकी है अगर हम फॉलो नहीं करेंगे जरूरत हमारी है जरूरत उनकी नहीं है अगर जरूरत नहीं होती तो हम सामने नहीं आए सर लोग कह रहे हैं आप कल पार्टी लॉन्च कर रहे हैं तो कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि आप बख्शी साहब बन गए हैं तो आपने भी देखा होगा सोशल मीडिया में कि आजकल के दौर में आप अब रिलेवेंट हैं जबकि फारूक अब्दुल्ला महबूबा मुफ्ती जो एक बार आपकी प्रेसिडेंट भी थी या उमर अब्दुल्ला आज भी बंद है तो ऐसे में आप कैसे रिलेवेंट होंगे ये मेरा सवाल है आपने बहुत ही अच्छे नुकात उठाए हैं देखिए पहली तो बात है दफ़ा 370 35 ए सुप्रीम कोर्ट में है
और जो चीज़ सुप्रीम कोर्ट में है मुझे नहीं लगता है कि मुझे उस पर ज़्यादा कुछ बोलना चाहिए। हम सब उसका इंतज़ार कर रहे हैं कि क्या डिसीजन सुप्रीम कोर्ट करेगी। नंबर दो, ये हकीकत है कि मैं एक वक्त भी पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी में था, महबूबा जी उसकी लीडर थी, और एक डेमोक्रेसी में लीडर्स को रहा करना चाहिए। ये कोई अच्छी बात नहीं है कि अगर लीडर जेलों में है, कुछ लीडर अगर जेलों में, उन्हें रहा किया जाना चाहिए। नंबर तीन, आपने कहा बख्शी साहब, बख्शी साहब का एक पॉलिटिकल विजन था, बख्शी साहब का एक इकोनॉमिक विजन था। मुझे लगता है आज के वक्त में उस इकोनॉमिक विजन की बहुत अशद ज़रूरत है। मैं जब देखता हूं कि मेरे साथी जो बिज़नेस में लोग हैं, जो होटल इंडस्ट्री में हैं, जो इंडस्ट्रीज़ में हैं, जो दुकानदार है, हर एक की हालत कैसी हुई है। रेडे वाला, आपका सोमो वाला, ऑटो वाला, सबकी हालत ख़राब है। क्या हम चुप बैठे? मुझे नहीं लगता है। मेरा ज़मीर मुझे इजाज़त नहीं दिया, मेरे ज़मीर ने, कि मैं चुप बैठूं। हो सकता है माई वॉइस नॉट मे नॉट बी रेलिवेंट टुडे, बट आई थिंक इट इज़ रेलिवेंट इन द कमिंग डेज, इट विल बी रेलिवेंट। क्यों, हम अल्टीमेटली लोगों में से हैं, हम आम लोग हैं, आम लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, आम लोगों को चाहिए सहूलियत, यहाँ आम लोग डिफ़िकल्टीज़ में हैं। यहाँ जब भी लोगों की बात करने के लिए कोई आगे आया तो उसे मुख्तलिफ चीज़ों से पुकारा जाता है। अगर किसी को पब्लिक सेफ्टी एक्ट में बुक किया है, हमने उसकी भी निंदा की है, और ये नहीं कि जिन जो हमारे फार्मर कलीग भी थे उसकी हम निंदा करते हैं। हम तो किसी भी आम शहरी की बुकिंग जब पब्लिक सेफ्टी एक्ट में होती है उसके लिए भी कहते हैं कि शायद ये इतना स्ट्रिंजेंट है कि इसे नहीं लगाना चाहिए। मुझे कुछ उन साथियों की भी मालूम है जो हमारे साथी रहे हैं और आज कश्मीर से बाहर जेलों में। आप लोग, मुझे बदकिस्मती से मैं मीडिया को भी देख रहा हूं, जब भी सवाल हो रहे हैं, क्या वो लोग नहीं स्टेट के बाशिंदे हैं? क्या उनकी बात नहीं आपको करनी चाहिए? आप में से मैंने किसी को नहीं सुना ये कहते हुए कि वो पॉलिटिकल वर्कर्स जो स्टेट से बाहर हैं उनकी क्यों नहीं बात अल्ताफ बुखारी कर रहा है। अल्ताफ साहब, मैं आपको कामयाब कहें तो तौर पर समझ सकते हैं। देखिए, मैं जब जम्मू कश्मीर रियासत की बात करता हूँ, जम्मू कश्मीर रियासत की टोटल सीटें जो पार्लियामेंट में अब रियासत रही नहीं, यूनियन टेरिटरी की 5 हैं। हम कितना 547 के एक ऐवान में 5 सीटें चेंज कर सकते हैं, मतलब रख सकते हैं, आप सब जानते हैं। तो वी हैव टू डू बिजनेस विद दिल्ली, कूसो एवर रूल्स दिल्ली। वी डोंट लुक एट दिल्ली फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू हूज रूलिंग टुडे दिल्ली, वी लुक एट इट फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, एंड वी हैव टू डील विद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, एंड वी हैव नो हेजिटेशन इन डीलिंग विद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। डू नॉट बाई दीज आर्ग्यूमेंट्स। अल्ताफ बुखारी इज एन इंडिविजुअल, ही हैज़ बीन ड्रिवन बाई हिज ओन डिसीजंस। व्हेन आई डिसाइडेड टू जॉइन पॉलिटिक्स, it was also a decision taken by me. I don't think I live out of politics or I live out of directions or decisions taken by somebody else for me. Dekhiye, I want to add something about this question. Kindly, main bataunga. Ek jo mistrust ka mahol hai, hamara maqsad hai ki ye jo mistrust Nayi Delhi aur Jammu Kashmir ke darmiyan hai, hum ise dur kare. Halaat ne खुद ही एक फैसला किया, पहले एक मिस्ट्रस्ट जम्मू और कश्मीर के दरमियान भी किया जाता था। आज हम उस स्टेज प्लेटफॉर्म पे जहां जम्मू भी वही चाहता है जो कश्मीर चाहता है, जम्मू भी स्टेटहुड चाहता है, कश्मीर भी स्टेटहुड चाहता है, जम्मू भी राइट टू लैंड, डोमिसाइल राइट टू लैंड चाहता है, जॉब चाहता है, एजुकेशन इंस्टीट्यूट चाहता है। तो इसी तरह ये जो हमारी दूरियां दिल्ली के साथ है, दिल्ली की मिसगिविंग्स हैं जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ, हमारी मिसगिविंग्स हैं, हमारी कोशिश होगी कि ये दूर करें। हमारी मुश्किलात हैं, रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों की मुश्किलात हैं। अगर उन मुश्किलात को हम नहीं उबारेंगे, कौन उबारेगा? क्या कोई बाहर से आएगा हमारे मसले हल करने के लिए? हम ही लोगों को करना है। बाकी एक, आप सब लोग कहते हैं कोई PDP से जी आपके साथ थे, कोई कांग्रेस में था आपके, सब हम सब बाशिंदे हैं जम्मू कश्मीर रियासत के। पहले हम बाशिंदे हैं जम्मू कश्मीर रियासत के और उसके बाद हम किसी पार्टी में जाके मेंबर बनते हैं या उसके ये होते हैं, इकाई होते हैं। आज हम जम्मू कश्मीर रियासत के बाशिंदे मिले हैं, आप देख रहे हैं कुछ पुराने चेहरे हैं, कुछ नए चेहरे हैं। इंशाल्लाह आप देखेंगे आगे आगे चल के कुछ और नए चेहरे भी होंगे। इट विल बी ए मिक्सचर ऑफ ओल्ड एंड यंग, एक्सपीरियंस ऑल्सो मैटर्स बट द यंग डू मैटर, बहुत इम्पॉर्टेंट है। 35% आबादी का वो भी है, उनकी राय ज़रूरी है, जो आगे का मसला है। उनके बिना हम लोग नहीं इसको
खुशहाली के रास्ते पर जम्मू कश्मीर की रियासत को ले सकते हैं। और जहाँ तक हमारी माँ बहन बेटियों का मसला है, आज एक इम्पॉर्टेंट डे है, एक सिग्निफिकेंस आप देख रहे हैं कि 8 तारीख की सिग्निफिकेंस खाली ये नहीं है कि हम आज पार्टी का ऐलान कर रहे हैं, हम ये भी है वो 50% हैं। दे शुड बी गिवन ऑल रिस्पेक्ट ऑल राइट्स नॉट ओनली ऑन द 8th of March 24/7 365 days। वीर का है, हम उसे स्टेक होल्डर मानते हैं इस रियासत में, जो आगे निकालने के लिए इसमें से हम हर एक को स्टेक होल्डर मानते हैं, जो भी बाशिंदा जम्मू कश्मीर रियासत का है। मशहूर है और खाली डेवलपमेंट, सच की सियासत सच्चाई से। जब सियासी पार्टियां तश्कील दी जाती हैं वो लोगों के जो इश्यूज होते हैं उनको लेके तश्कील दी जाती है। मुझे नहीं लगता है जम्मू कश्मीर रियासत में बीजेपी या कोई और पार्टी, जो भी पार्टी होगी, जो रियासत के मसले हैं उन्हीं के मुताबिक, वो भी तो वही मुद्दे उठाएंगे ना, अलग मुद्दे थोड़े ही हो सकते हैं। कि कोई अपने घर से तो नहीं मुद्दे लाएगा ना, मुद्दे तो रियासत के हैं, किज़ई ज़मीन बरसरी ज़मीन, जो भी पार्टी यहाँ है वो वही हमारे, हम जो मसले उठाएंगे हम भी लोगों के ही मसले उठाएंगे। अगर कोई उठा रहा है इसका मतलब ये नहीं है कि हम उन मसलों से भाग जाएं। नेशनल आउटलुक, वी आर अ रीजनल पार्टी विद नेशनल आउटलुक, फैसला बदल जाएगा। जो सुप्रीम कोर्ट में हम ही लोगों ने, हमारी पार्टियों ने, जो हमारी बाकी पार्टियां हैं उन्होंने लिया है, हम इंतजार तो करें ना, हम तो इंतजार करें उस पर। जब सुप्रीम कोर्ट में वो आ गया, इसमें आया है, वो डिक्लेरेशन में आया है, वो डिक्लेरेशन में वाली बात का आज रेलेवेंस नहीं है, आज तो रेलेवेंस ही नहीं है उसमें, रेलेवेंस ही नहीं है। सवाल पूछा, मुझे नहीं लगता है इतने इम्पोर्टेंट डिसीजन दिन मुझे इंडिविजुअल डिस्कस करने चाहिए। वी इंडिविजुअल डोंट मैटर, व्हाट मैटर्स द इश्यूज ऑफ पीपल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, एंड वी आर हेयर टू सीक द अटेंशन टुवर्ड्स द रिड्रेसल ऑफ दोस थिंग्स। थैंक यू। Let's see the important.